सो फ्रेंड्स, ये है मेरा HP का लैपटॉप जो कि है HP Pavilion G62016TX और ये हम 2012 में परचेज़ किए थे। ये इंटेल के Core i5 थर्ड जनरेशन प्रोसेसर के साथ आता है और इसको जब हम परचेज़ किए थे तो इसमें 4 GB रैम लगा हुआ था, मगर इसमें 2 रैम का स्लॉट है। एक में रैम लगा हुआ है और एक में आप और एक रैम लगा सकते हैं। सो अभी हमको रैम थोड़ा सा एक्सटेंड करने का ज़रूरत महसूस हुआ तो हम इसका रैम एक्सटेंड करने के बारे में सोचे, इसलिए हम ये अमेज़ॉन से एक रैम परचेज़ किए हैं इसी के लिए। सो आज की इस वीडियो में हम इसी को लगाएंगे और देखेंगे कि कैसे आप अपने लैपटॉप के लिए सही रैम ऑनलाइन फाइंड आउट कर सकते हैं। बिकॉज़ ये सेम रैम जब हम ऑफलाइन मार्केट में पता करने गए थे तो हमको प्राइस जो है 2000 रुपये के आसपास बताया था, मगर ऑनलाइन मार्केट में हमको ये 1200 समथिंग का मिला है, 1200 समथिंग का। सो आपको इसका लिंक हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट पे अपने लैपटॉप के हिसाब से भी रैम देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। सो पहले चेक कर लेते हैं मेरे लैपटॉप में अभी प्रेजेंट में रैम आपको दिखा दें कि प्रेजेंट में इसमें कितना रैम है। सो प्रेजेंट में आप यहाँ पे देख पाएंगे कि 4 GB का रैम अवेलेबल है, ठीक है। और अब इसका रैम को एक्सटेंड करना है तो सबसे पहले हम इसको शट डाउन कर देते हैं। और ये है मेरा स्क्रू ड्राइवर सेट जो Xiaomi का Viha है। इसका वीडियो आप पहले भी देखे होंगे मेरे चैनल पे, अगर आप मेरे चैनल पे पहले से हैं तो। ये बहुत ही अमेजिंग है स्क्रू ड्राइवर सेट, पावर बैंक टाइप का दिखता है। तो फटाफट से पहले रैम ओपन कर लेते हैं। सो ये है रैम जो कि कुछ इस टाइप के बॉक्स में आता है, ठीक है। ये हाइनिक्स का रैम है, 3 साल का वारंटी आपको ऊपर में मेंशन मिल जाता है, प्रीमियम मेमोरी लिखा हुआ है। पीछे में इसका कुछ बार कोड और भी कुछ इन्फॉर्मेशन मेंशन है, आप देख सकते हैं। पहले इसको ओपन करना है। तो लैपटॉप ओपन करना जब भी होता है तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि लैपटॉप का बैटरी आप निकाल लीजिए। और बैटरी निकालने के बाद कुछ चार्ज जो है इंटरनली स्टोर रहता है, तो पावर बटन को थोड़ा देर तक प्रेस करके रखिए, एटलीस्ट 10 सेकेंड तक, ठीक है। इससे जो भी पावर स्टोर्ड रहता है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। अब इसको बॉक्स के लैपटॉप के पीछे वाले पैनल को ओपन कर लेते हैं जिसमें रैम लगा रहता है। सो ये है स्क्रू ड्राइवर सेट Xiaomi का Viha। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहेंगे तो इसका लिंक भी हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। सो ये जो लैपटॉप का ये वाला एरिया आपको दिख रहा होगा, ये वाला एरिया, ये जो रेक्टेंगुलर एरिया है, इसे मैं क्या क्या है तो इसका यहाँ पे आपको इमेज दिख रहा होगा। इस इमेज में यहाँ पे आप इस बॉक्स को खोल के कीबोर्ड निकाल सकते हैं, CD ड्राइव निकाल सकते हैं, हार्ड डिस्क निकाल सकते हैं, वाईफाई वाला किट निकाल सकते हैं और रैम निकाल सकते हैं। सो हमको इसी पैनल को खोलना है। खोलना बहुत ही आसान है। सो ये हम खोल लिए, ठीक है। अब आपको दिखाते हैं इंटरनल। तो ये देखिए, ये मेरा हार्ड डिस्क है सीगेट का। ये वाला जो किट है ये वाईफाई और ब्लूटूथ का किट है। इसके बगल में यहाँ पे रैम लगा हुआ है, 2 स्लॉट है, एक में लगा हुआ है, एक ब्लैंक है, ठीक है। तो फटाफट से जो रैम लगा हुआ है वो निकाल लेते हैं। तो ये है मेरा रैम जो पहले से लगा हुआ था। आप यहाँ देख पाएंगे कि 2 रैम का स्लॉट दिया हुआ है, ठीक है। एक ये वाला स्लॉट है और एक उसके ऊपर वाला स्लॉट है, ठीक है। ये 2 स्लॉट। तो फटाफट से अभी जो नया वाला रैम है इसको ओपन कर लेते हैं। सो ये जो ऊपर वाला रैम है ये कोरिया वाला, ये पहले से लगा हुआ था। तो इसको देख के ये जो ऊपर 4 GB लिखा हुआ है इसका मतलब ये कि 4 GB का रैम है। इसके अलावा जो जो हमको समझ में आएगा, जिसको देख के आप डिसाइड कर सकते हैं कि मेरे लैपटॉप में कौन सा रैम लगेगा, वो हम बता देते हैं। यहाँ जो PC3 लिखा हुआ है इसका मतलब कि ये DDR3 रैम है।
ये जो 12800S लिखा हुआ है ये आपके रैम के स्पीड को बताता है। ये 1220 जो है ये मेगाहर्ट्ज़ है, रैम का फ्रीक्वेंसी है, और नीचे बारकोड है और कुछ खास इन्फॉर्मेशन नहीं है। बाय द वे, अगर आपके लैपटॉप में पहले से DDR3 रैम लगा हुआ है तो आप DDR4 रैम नहीं लगा सकते। तो ये है पुराना वाला और ये है अब नया वाला रैम। तो ये मैंने ऑर्डर किया है और ये भी हाइनिक्स का है, मगर ये चाइना का है। ये भी 4 GB का है, PC3 मतलब DDR3 रैम है, सेम स्पीड है, सेम सारा डिजिट्स जो है वो भी मेंशन है जो वो भी सेम था। और ये जो 1215 है ये मेगाहर्ट्ज़ थोड़ा सा अंतर है, बट हम ये ऑर्डर कर लिए और ये देखते हैं अब इसको लगा के कि सही से काम करता है कि नहीं करता है। सो फटाफट से इस नए वाले रैम और पुराने वाले दो रैम को दोनों को इंस्टॉल करते हैं। सो इस रैम लगाना बहुत ही ईजी प्रोसेस है, ठीक है। आपको बस जो है पुराना वाला रैम जो नीचे लगा हुआ था तो हम पहले उसी को लगा देते हैं, ठीक है। बस जो हुक बनाया रहता है, जो गैप बनाया रहता है उसके हिसाब से आपको लगा के बस सिंपली प्रेस कर देना है, जैसा हम कर रहे हैं। ठीक है, आपको लगाना है और प्रेस कर देना है और ये लग गया। अब जो नया वाला है उसको भी लगाना है और प्रेस कर देना है। सो दोनों रैम दोनों स्लॉट में लग गया, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे। अब हमको क्या करना है कि बॉक्स को क्लोज़ कर देना है। बाय द वे, आप लैपटॉप का अगर पूरा टीयर डाउन वाला वीडियो और सर्विसिंग वाला वीडियो नहीं देखें तो उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, या आप मेरे चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। तो लग गया, फटाफट से बैटरी भी लगा देते हैं और लैपटॉप स्टार्ट करते हैं। रैम चेक करने के लिए आपको जाना है माई कंप्यूटर या द PC में, और यहाँ ऊपर में आपको सिस्टम प्रॉपर्टीज़ दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ सिस्टम प्रॉपर्टी में आपको इंस्टॉल्ड रैम अब 8 GB दिख रहा होगा, ठीक है। दिख रहा कि नहीं दिख रहा? नहीं दिख रहा तो ये देखिए हम जूम कर देते हैं आपके लिए थोड़ा सा। आई होप दिख रहा होगा, आपका 8 GB रैम हो गया है। सो गाइज़, आपको ये वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट में बताइएगा। अगर आपका कोई लैपटॉप मॉडल है उसका रैम अपग्रेड आप करने का सोच रहे हैं, नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं कि कौन सा रैम लगेगा, तो आप हमको बता सकते हैं। अगर हम कुछ आपका हेल्प कर पाएंगे तो हमको बहुत खुशी होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियोस देखने के लिए। तब तक बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।